दोस्तों, जब यहाँ लोग काम कर रहे थे तभी आसमान में एक एलियन की शिप आती है जिसका ये दोनों लड़के पीछा करने लगते हैं और तभी ये लड़का भी उस शिप का पीछा करने लगता है। तो जब वो एक जगह जाकर रुकती है तभी ये दोनों लड़के और ये लड़का छुपकर उसके ऊपर ध्यान रखते हैं। तो जब उसमें से एलियन निकलकर बाहर आता है तो उसे लगता है कि यहाँ पर खतरा है, तो वो वापस अपनी शिप में बैठकर चला जाता है। तभी ये लड़का वहाँ पर जाता है और उसे वहाँ एलियन की गिरी हुई पेंसिल दिखती है, लेकिन उसको वो दोनों लड़के देख लेते हैं। तभी वो लड़का जाकर एक जगह बैठता है और पेपर पर फोन बनाता है, तो वो फोन असली में आ जाता है। और फिर वो लड़का पेपर पर पैसे बनाता है तो वो पैसे भी असली में आ जाते हैं। लेकिन ये सब होते हुए ये दोनों लड़के देख लेते हैं और वो आपस में बात करते हैं कि हमें ये पेंसिल चुरानी पड़ेगी, फिर हम भी अमीर हो जाएंगे। तो जब वो लड़का उस पेंसिल को लेकर जा रहा था तभी पीछे से वो दोनों आकर उसको छीनकर वहाँ से भाग जाते हैं और जाकर पेपर में नौकर की फोटो बनाते हैं जिससे वो अपना सारा काम करवा सके। लेकिन फिर जो होता है वो देखने से पहले बजरंगबली का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही कमेंट में जय श्री राम लिखना मत भूलना। तो नौकर की जगह वहाँ तो एक राक्षस बन जाता है जो उनकी